हल्द्वानी के सोबन सिंह जीना बेस अस्पताल में अब खांसी जुकाम के मरीजों की भी कोरोना जांच होगी। बेस अस्पताल में खांसी जुकाम के मरीजों के लिए अलग ओपीडी बनाई गई है। बेस अस्पताल में अब तक सबसे ज्यादा एक दिन में आने वाले कोरोना मरीजों की पॉजिटिव की संख्या 60 से अधिक है। एक दिन में 60 से अधिक कोरोना मरीज सामने आ चुके हैं। हल्द्वानी शहर में लगातार कोविड मरीजों की संख्या में भी इजाफा हो रहा है। वहीं पहाड़ और दूर दराज से लोग हल्द्वानी के बेस अस्पताल में इलाज के लिए पहुंचते हैं। हल्द्वानी के सोबन सिंह जीना बेस अस्पताल में कुमाऊं भर के लोग इलाज के लिए आते हैं। कोविड ने एक बार फिर रफ्तार पकड़ रही है। बेस अस्पताल में रोज करीब 30 से ज्यादा मरीज पॉजिटिव मिल रहे हैं। वहीं सबसे ज्यादा आंकड़ा एक दिन में 60 मरीजों का है। ऐसे में अब अस्पताल में आने वाले मरीजों की खास इंतजाम किए गए हैं। फीवर, खांसी और जुकाम के मरीज अस्पताल में आ रहे हैं, उनके लिए अस्पताल द्वारा अलग ओपीडी लगाई जा रही है, जिसमें खांसी जुकाम के मरीजों का भी कोरोना टेस्ट किया जा रहा है। बेस अस्पताल की सीएमएस सविता हांकी का कहना है कि अस्पताल में जो भी मरीज फीवर या खांसी जुकाम के आ रहे हैं, हमने उनके लिए अलग से ओपीडी बनाई है और उनका भी कोरोना टेस्ट किया जा रहा है। साथ ही अस्पताल में जो भी मरीज आ रहे हैं, उनसे हमने मास्क पहनने की अपील भी की है। उनके लिए हम लोगों ने 5 नंबर में फीवर क्लिनिक शुरू कर दिया 1 महीने पहले से। तो वहाँ पे जितने भी फीवर और ये सिम्टम्स वाले हैं वो सब वहाँ जा रहे हैं, उनका टेस्ट हो रहा है और वहीं से उनको दवाई भी दी जा रही है जो पॉजिटिव आ रहे हैं, और आइसोलेशन सब वहाँ से एडवाइस किया जा रहा है। मरीज़ में अगर किसी को फिर, क्योंकि फीवर वाले तो सब इधर आ जाते हैं, लेकिन अगर किसी को डॉक्टर्स को लगता है कि करवाना है तो फिर वो करवा रहे हैं हम लोग टेस्ट। हाँ बिल्कुल, हमारे RT-PCR भी हो रहे हैं और रैपिड एंटीजन भी हो रहे हैं, दोनों। लगातार कोरोना के मरीजों का आंकड़ा बढ़ता देख अस्पताल में ये व्यवस्थाएं की गई हैं। हल्द्वानी से न्यूज़ 18 लोकल के लिए पवन सिंह कुंवर की रिपोर्ट।